शादी से पहले मैं अपनी मम्मी को कहती थी ना, मम्मी मुझे घूमने जाना है, तो मम्मी कहती थी शादी के बाद अपने पति के साथ जाना। जाती हूँ मैं पति के साथ घूमने हर 15 दिन बाद डी मार्ट में। शादी से पहले मैं कद्दू नहीं खाती थी, अब मैं कद्दू टिंडे टिंडली सब खा जाती हूँ, बस बना के कोई और दे दे। शादी से पहले मुझे रुमाल भी धोना नहीं आता था, अब मैं शर्ट पैंट ट्राउजर कुर्ते सब धो लेती हूँ। एक दिन मेरे पापा का फोन आया, कहते पापा की पली क्या कर रही है? मैं पापा उड़ उड़ के जाले साफ कर रही हूँ, और कराओ शादी। शादी के बाद लड़कियों से अलग ही एक्सपेक्टेशंस हो जाती हैं लोगों की, ये घर भी संभाल लेंगी, बच्चा भी पैदा कर लेंगी, सब कुछ संभाल लेंगी। अरे भाई